फाइनली हमारी गोल्ड फिश ने अंडे दे दिए हैं, लेकिन एक गड़बड़ हो गई और वो गड़बड़ हुई है, इसने अंडे इसी टैंक में दे दिए और उन अंडों को हमारी मछलियां खा गईं। लेकिन अभी और अंडे देगी है, इसने 50% ही अंडे दिए थे जिनको मछलियां खा गईं। अब मुझे कैसे पता चला कि इसने अंडे दिए थे? तो देखो, मैं रात को ही पानी बदल कर सोया था और सुबह उठा तो मैंने देखा पानी बहुत ज्यादा गंदा हो चुका है। मैं समझ गया था हमारी ओरिंडा रेड केप ने अंडे दे दिए हैं, क्योंकि जब मछली अंडे देती है ना तो पानी गंदा हो जाता है। वो तो शुक्र है इसने 50% ही अंडे दिए हैं। बिना देर किए मैंने इसको ब्रीडिंग बॉक्स में शिफ्ट कर दिया। अब इसके पेट में जितने भी अंडे बच्चे होंगे ना, ये हमारे ब्रीडिंग बॉक्स में ही दे